आपके पास पोको C65 है या फिर C51 है, तो उसके अंदर कैमरा से फ़ोटो कितने प्रकार से ले सकते हैं, यानी कि कितने तरीके से आप अपने फ़ोन में फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको कैमरा पे जाना होता है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख जाता है टैप, इस पे जैसे ही टैप करते हैं तब आपको फ़ोटो क्लिक हो जाती है। बाकी इसमें एक वॉइस होता है कि जो कि आपके आवाज़ से ही फ़ोटो क्लिक हो जाती है। जैसे कि इसको आपने इनेबल कर दिया, चीज़, जैसे चीज़ बोलेंगे आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाती है, ठीक है? तो बाकी यहाँ पे आपको जाना है, सेटिंग में जाएँगे, तो यहाँ पे आपको दिया जाता है वॉल्यूम बटन फंक्शन, इस पे आपको जाना है। अगर यहाँ से भी आपको करना होता है तो यहाँ से भी आप जब भी आप फ़ोटो क्लिक कर रहे होंगे, तो आपके फ़ोन में ऐसे फ़ोटो रहता है, जैसे आप वॉल्यूम डाउन बटन या अप बटन को प्रेस करेंगे ऑटोमेटिकली आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाएगी। जैसे कि वापस से मैं दिखा दूँ कि डिस्प्ले पे मैं कहीं भी टच नहीं कर रहा, बस बटन को ऐसे टच करके ऐसे फ़ोटो क्लिक कर रहे थे, ऑटोमेटिकली यहाँ पे फ़ोटो क्लिक हो जाएगी। रही बात, इसमें और एक सेटिंग होती है जो कि आपने देखा होगा, डिस्प्ले पे कहीं भी टच कर देते हैं तो फ़ोटो क्लिक हो जाती है। तो उसको करने के लिए आपको वापस से सेटिंग पे जाना होता है। नीचे की साइड जाएँगे, यहाँ पे आपको दिख जाएगा टैप टू टैग फोटो, इसको भी आपको इनेबल कर देना होता है। इनेबल करने के बाद यहाँ पे दिख जाएगा कैमरा शॉटर साउंड, अगर आपको इसको बंद करना है तो यहाँ से आप बंद कर लीजिएगा, ऑन करना होगा तो ऑन कर लीजिएगा। करने के बाद यहाँ पे आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करते हैं, जस्ट लाइक यहाँ पे टच करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाती है और एक साउंड भी आता है। बाकी कभी कभी ऐसा होता है कि मान के चलो आप कहीं भी जाते हो, जेब में फ़ोन रहता है और कैमरा ऑन होके फ़ोटो बार-बार क्लिक होती रहती है, तो इसको भी जाके आप इनेबल कर लेंगे तो आपका मिस टच प्रिवेंशन लग जाता है। यानी कि जब भी आपका फ़ोन जेब में रहेगा तो इसका डिस्प्ले काम नहीं करेगा कैमरा पे। तो कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।